नमस्कार, मैं प्रिया बौद्ध, प्राइम न्यूज 24 में आपका स्वागत है। खबर राजस्थान के डूंगरपुर से है, जहां मार्क्सवादी पोलिट ब्यूरो सदस्य व सांसद वृंदा करात ने डूंगरपुर विधानसभा क्षेत्र के उम्मीदवार गौतम लाल डामोर के समर्थन में बिछीवाड़ा काटियावाड़ी होटल के पास विशाल आम सभा को संबोधित किया। वृंदा करात ने अपने उद्बोधन में देश की आर्थिक व राजनीतिक परिस्थितियों के बारे में चर्चा करते हुए कांग्रेस व भाजपा दोनों दलों को आदिवासी, दलित, अल्पसंख्यक, छात्र, नौजवान, किसान, मजदूर, व्यापारी व आम जनता का विरोधी भी बताया है। देश की मोदी सरकार और प्रदेश की वसुंधरा सरकार द्वारा चुनाव के वक्त जो जनता से वादे किए गए थे, तमाम वादे नाकाम हुए, जिससे देश से निजीकरण, उदारीकरण से बेरोजगारी, भुखमरी व अशिक्षा बढ़ी है। और कांग्रेस, बीजेपी, इन दोनों बड़ी पार्टियों ने खाली जनता को गुमराह ही किया है, विकास को लेकर कुछ भी काम नहीं किया है। सरकारी कर्मचारी आए दिन हड़ताल कर रहे हैं, संविदा कर्मियों को स्थायीकरण की बात की गई थी, वो भी झूठी साबित हुई। किसानों के लिए कई प्रकार की योजनाओं को लागू करने तक की बात कही गई थी, लेकिन वो भी ज्यों की त्यों बनी रही। विकास किया तो दिखता क्यों नहीं है? अगर हमारी भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सत्ता में आई तो वह हर वो मुद्दा उठाएगी जो जनता के हित में होगा, जिससे आम जनता को लाभ मिले, ऐसी योजनाओं पर भी काम किया जाएगा। डूंगरपुर विधानसभा क्षेत्र से गौतम जी डामोर कई सालों से जनता के बीच रहकर जनता को उनका हक दिलवाने के लिए हमेशा तत्पर रहे हैं। ऐसे जन सहयोगी उम्मीदवार को ही जिताकर सत्ता में लाएं, ताकि वह आप लोगों के बीच रहकर कार्यों को अच्छी तरह से करवा सके। पहले भी जनता के लिए लड़ते हुए गौतम जी पर कई प्रकार के मुकदमे हुए हैं, उनको दरकिनार करते हुए आज भी वे जनता को न्याय दिलाने के लिए तत्पर रहते हैं। हमें ऐसे ही नेता को वोट देकर जिताना चाहिए। प्राइम न्यूज 24 के लिए स्टेट ब्यूरो विपिन जोशी की खास रिपोर्ट। बताया गया मेरे प्रिय साथियों, 3 लाख करोड़ रुपया बड़ी पूंजीपति जो लोन लिए हैं वो माफ कर लिए, 3 लाख करोड़ रुपया। अरे देश भर का किसान का लोन 75,000 से 80,000 करोड़ रुपया है, सभी किसानों को अगर मिला के देखोगे। और ये बड़े पूंजीपति 3 लाख करोड़ रुपया चोरी करके भाग गए, भाग गए। और मोदी जी कहते हैं, भैया हम तो इन बातों पर कोई बात नहीं बोलेंगे,